नमस्कार दर्शक बंधु आपण मैंने सीधा सड़क भाव देखिपे मुझे बर्तमान झरिगाम ब्लॉक अंतर्गत हेम्रा पंचायत रे बर्तमान मुझे आम चंदनदरा जावाई माने चंदनदरा अच्छी बर्तमान एवं चंदनदरार किसी वाटरफॉल किसी दृश्य आपन को मुझे देखापी मुझे चेष्टा करी आउ कि दृश्य आउ बहुत सुंदर भाव ये सजासजी बर्तमान कम्प्लीट है 2 वर्ष ना 3 वर्ष भी लगी पार्क आपण मान को सीधा सड़क भाव में पार्क किसी दृश्य पार्क भर को आपण को लेकिन जीवी यही देखु जिराफ मो बैक साइड रे मो जड़े भाई छिड़ा होती चल ऊपर में चल चंदनदरा शैवपीठ रे आपण मन सीधा सड़क भाव देखिपे भगवान शिव विराजमान अच्छा चंदनदरा शैवपीठ रे आपण मैंने आसतु बहुत पैलेस जगटा आमर पर्यटन स्थली पर्यटन आपण मैंने सीधा सड़क भाव भर को लेकिन मंदिर भर किसी दृश्य आपण को देखापी मुझे चेष्टा करी आपण मानक आओ किसी दृश्य माने ऊपर तो जो सुंदरता दिशुची पहाड़ एरिया ये देखु घंच जंगल भर किसी दृश्य आप देखे बहुत सुंदर भाव बहुत सुंदर लगुच आपण माने टाइम मिले आसतु चंदनदरा देखे सीधा सड़क भाव देखिपे मंदिर बहुत सुंदर भाव सजाई बर्तमान मंदिर भर किसी दृश्य आपण को जो शिव भगवान आपण मैंने सीधा सड़क भाव में यूट्यूब माध्यम दर्शन करें आपण को देखे किसी दृश्य जन को देखते पूजा अर्चना चलती शिव मंदिर भर किसी दृश्य चंदनदरा शैवपीठ जो शिव मंदिर अच्छी नेक्स्ट पोजिशन नेक्स्ट माने आम फल को जाऊँ झरणा जो पानी पड़ू से जगह आम जा देखे पारि झरणा केमती जोड़ुची
जाना, इधर जाएंगे। ये हम फूलों को जाऊँ देखो पाहाच परी पाहाच अच्छी पाहाच आम सीढ़ी माने सीढ़ी आम ओल्लाऊँ फूल को हम लोग तो पहुंच गए नीचे। अब देख सकते हैं वाटरफॉल का जो नीचे ये चंदनधरा का वाटरफॉल आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, बहुत सुंदरता दिख रहा है। आप लोग को टाइम मिले तो आ जाइए। रुक जा मैं आ रहा हूँ। वाह रुक मैं आ रहा हूँ। नमस्कार दर्शक बंधु, आपण मान देखि पारुथिबे गणेश रोड ओल्ड वीडियो ब्लॉग। आज आम बर्तमान झरिंगा ब्लॉक अंतर्गत हेम्रा पंचायत हेम्रार जो चंदनधरा आम बुलावाई आपण मैंने जब टाइम मिले चंदनधरा आसतु देखु मु तलू अच्छी चंदनधरा पानी केमती पड़ुची आपण देखिपारे बहुत सुंदर लगुच। दर्शक बंधु आसतु ये गोटे दृष्टि आकर्षित कर लोक ये गोटे आमर जो पर्यटन स्थली आमर दर्शक आमर जो चलतु आग को जा और महादेव की और शंभो सीधा सड़क भाव में आपण देखिपे चंदनधरार किसी वाटरफॉल आपण मानक मो रिक्वेस्ट करुच्ची आसतु बुलावाई चंदनधरा को बहुत सुंदर लगुच मत आज आसिक सुंदर अच्छी मुझे भावी नी प्रथम थर आसुच्छी पानी गाधोवाई भल लगे पर लगुच गोटे तीर्थ स्थान माने झरिगां ब्लॉक अंतर्गत हेम्रा पंचायत हेम्रा जो विराजमान होती बाबा शिव चंदनधरा देखते देखते सुंदर जगह ये जगह बाबा विराजमान होती अरे कुआड़े जीवा इे जीवा कि आग को
ଦେଖନ୍ତୁ ପଥର ଏତେ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ଛୋଟ ଛୋଟ ପଥର ଏତେ ବୋଲେ କାହିଁ ମାର୍ବାଲ ପଥର ସେମିତି ଭଳିଆ ଅଛି। କଣଟା ଧରୁଆ পুষা আছে না ମାନଙ୍କୁ ନେଇକି ଆସନ୍ତୁ ତାଙ୍କ ଖୁସି ଏବେ ଦେଖିକି ଆଉ ଜିରାଫ ଛାଡ଼ି ଖେଳି ପାରିବେ। ଦେଖନ୍ତୁ Yeah.